साबित होगा टिल्लू? अभी पता चल जाता है। बाबा के मुताबिक अगर चुईया गलत उपाय करेगी या किसी गलत रंग का इस्तेमाल करेगी तो उसकी गोद कभी हरी नहीं होगी। तो फिर उसकी गोद हरी कैसे हो गई? बोलिए, बोलती क्यों बंद हो गई? रंग बदलने से कुछ नहीं होता। चूया ने इस मटकी में दूध ही भरा था, उसने ठीक उपाय किया इसलिए उसकी गोद भरी। मेरा कोई भी उपाय गलत नहीं होता। बाबा जी ठीक कहते हैं, इनका कोई उपाय गलत नहीं होता। बोलो रेनबो बाबा की जय। चुईया की गोद हरी नहीं है। मैंने खुद डॉक्टर को बोलकर ये नाटक करने को उसे कहा था। अब बाबा जी आपके हिसाब से तो रंगों का पूरा कैलकुलेशन ही गलत हो गया। अब आप क्या बोलते हैं? मतलब बाबा जी की सारी बातें गलत थी? ये क्या मजाक है छोटी? टेंशन कर बाबा जी। रोलिंग एंड बाबा जी ज्यादा हिले मत, आप ब्लॉक से बाहर आ जाइए। रोलिंग बस एंड एक्शन। टेंशन टाइट, बाबा जी वाज नॉट राइट। टेंशन टाइट, बाबा जी वाज नॉट राइट। छोटी, ये क्या मजाक है? मेरी बेइज्जती करने के लिए यहां बुलाया मुझे? आपकी बाबूजी आपकी बेइज्जती नहीं है, आपकी पोल। रोल जी रोलिंग। छोटी ये क्या है? राजू एंड एक्शन। छोटी, ये क्या मजाक है? मेरी बेइज्जती करने के लिए मुझे यहां बुलाया है? जी नहीं, आपकी बेइज्जती नहीं बल्कि आपकी पोल खोलने के लिए यहां बुलाया है। आपके बारे में बहुत कुछ पता किया मैंने। आपने बहुत सारे लोगों को अपना ये रंगारंग कार्यक्रम दिखा के बेवकूफ बनाया है। लाखों रुपए ऐसे हैं। अब दीदी आपने क्या दिया है ये आप अपने मुंह से बता दीजिए। मैंने पहले 50,000 रुपए दिए थे। हाँ? और चुईया की खुशखबरी सुनने के बाद और 1 लाख देने का हरिओ। रोलिंग ये बुआ जी वापस बोलिए। बाबा जी डर लग रहा है। हाँ जी, हाँ जी। बाबा जी डर। मैंने 50,000